Greetings in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. हमारे प्रभु और उद्धारकर्ता के अद्भुत नाम में आप सबों का अभिवादन करते हैं। I thank God for bringing us together in this digital platform to hear from the Word of God. मैं प्रभु का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उन्होंने हमें इस आधुनिक टेक्नोलॉजी के माध्यम से हमें एकत्र किया कि हम प्रभु के वचनों में से सुन पाए। Looking around the world and into our lives, particularly during this pandemic, it is very easy to grow tired, weary, and discouraged in our Christian race. आज के समय की इस परिस्थिति को देखते हुए, समझते हुए, इस दुनिया में आज की जो ये महामारी का जो समय है, ये बहुत ही आसान है कैसे समय में हम बहुत ही थक जाए या फिर हताश हो जाए या फिर निराश हो जाए हमारी मसीह यात्रा में। We are trying so hard, fighting our best to keep up with distressing situation and things. But we are not able to see a positive outcome or a positive result. हम बहुत ही प्रयत्न कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं, हम बहुत ही कोशिश कर रहे हैं कि इस मुश्किल परिस्थिति में भी हम अच्छे से जी पाए, परंतु हमें कोई भी हकारात्मक उसका परिणाम नहीं दिख रहा है। However, in this situation, the author of Hebrews is encouraging us to put our confidence in Christ, the winner. परंतु ऐसी परिस्थिति में भी इब्रानियों की पत्रिका जो लेखक है वो हमें प्रोत्साहन दे रहा है कि हम हमारे विश्वास को उस विजेता मसीह के ऊपर रखें। Confidence in Christ, the winner. हमारा भरोसा, हमारा विश्वास मसीह जो विजेता है उसमें। For today's meditation, let's turn our Bibles to letter to Hebrews chapter 12, verses from 1 to 3. आज के हमारे इस अध्ययन के लिए आइए हम बाइबल को खोलें। उसका हिब्रानियों की पत्री उसका 12वां अध्याय 1 से 3 पद को हम पढ़ेंगे। Therefore, since we are surrounded by so great a cloud of witness, let us also lay aside every weight and the sin that clings so closely, and let us run with perseverance the race that is set before us, looking to Jesus, the pioneer and perfecter of our faith, who for the sake of the joy that was set before him endured the cross, disregarding its shame, and has taken his seat at the right hand of the throne of God. Consider him who endured such hostility against himself from sinners, so that you may not grow weary or lose heart. प्रभु का वचन इब्रानियों की पत्री 12वां अध्याय 1 से 3 वचन में इस प्रकार लिखा है, इस कारण कि जबकि गवाहों का एक ऐसा बड़ा बादल हमको घेरे हुए है, तो आओ हर एक रुकने वाली वस्तु और उलझाने वाले पाप को दूर करके वह दौड़ जिसमें हमें दौड़ना है धीरज से दौड़े और विश्वास के कर्ता और सिद्ध करने वाले यीशु की ओर ताकते रहे, जिसने उस आनंद के लिए जो उसके आगे धरा था लज्जा की कुछ चिंता न करके क्रूस का दुख सहा और परमेश्वर के सिंहासन की दाहिनी ओर जा बैठा। इसलिए उस पर ध्यान करो जिसने अपने विरोध में पापियों का इतना विरोध सह लिया कि तुम निराश होकर साहस न छोड़ दो। ये प्रभु का वचन है। Let's look to the Lord in prayer. Father, we come to your presence. We thank you for giving us this wonderful opportunity, Lord. Lord, we come before you just as we are. Lord, thank you for giving us this wonderful passage. Lord, you speak to us, speak through your servant. And Lord, help us to understand what the scripture says, so that we can know more about you, and Lord, we can become more like you. Lord, we submit everything into thy presence. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Generation loves sports. हमारे आज की जमाने की जो पीढ़ी है, इसको खेल कूद बहुत पसंद है. Sports had its origin many centuries ago. और ये खेलकूद की शुरुआत तो बहुत सदियों पहले की गई थी। But we can see Apostle Paul also referring athletic references in his writing, and here in our text as well, we can see the author referring to running. और हम देखते हैं कि बाइबल के दूसरी लिखियों में भी प्रेरित पौलुस भी अनेक बार खेलकूद की दृश्यों का उपयोग करता है अपने लिखी में, और अभी यहाँ पर ये हिब्रानियों की पत्रिका लेखक भी ये दौड़ने की खेलकूद की बात कर रहा है। Author of Hebrews is writing to a group of persecuted, beaten down and discouraged Hebrew believers, and he is encouraging them to keep moving forward in Christian lives.
यहाँ पे जो इब्रानियों के पत्र का जो लेखक है वो एक ऐसे सताए हुए, मार के गिराए गए और निराश हिब्रू विश्वासियों को ये पत्र लिख रहा है और उनको प्रोत्साहन दे रहा है कि वो अपने मसीह जीवनों में वो आगे बढ़ते रहे। He is writing to the believers how to run a perfect Christian life. और वो विश्वासियों को लिख रहा है कि किस प्रकार एक सिद्ध मसीही जीवन उनको दौड़ना है। So when we come to the passage in verse 1, the author says that so great a cloud of witness is surrounding us. We are surrounded by so great a cloud of witness. और उसीलिए पहले ही पद में इब्रानियों के पत्र का जो लेखक है वो कहता है कि एक बड़े से गवाहों के बादल ने हमें घेरा हुआ। We humans need inspiration. हम जो मानव है हमें एक प्रकार की प्रेरणा की जरूरत होती है। We need a reason to do things and we need encouragement while we are doing them. और किसी कार्य को करने के लिए हमें कारण चाहिए होता है उसको करने के पीछे का, और उसके साथ साथ वो हम कर पाए उसके लिए हमें एक प्रकार का प्रोत्साहन भी चाहिए होता है। So one of the greatest inspiration and comfort for us Christians are the men and women of faith who are mentioned in the scripture. और मसीही व्यक्तियों के लिए, मसीही पुरुषों और महिलाओं के लिए जो सबसे श्रेष्ठ और सबसे महान ऐसा प्रेरणा का और आराम का जो स्रोत है वो है बाइबल में लिखे गए पात्रों को अभ्यास कर। So here we can see the author is mentioning them as witnesses. और यहाँ पे इब्रानियों की पत्र का लेखक उन लोगों को गवाहों के तौर पे उस भाषा में वो लिखता है। When we see witness in civil sense, a witness is someone who either voluntarily or under compulsion provides testimonial evidence of what he or she knows about a particular incident. अगर साधारण तौर पे एक गवाह उसकी परिभाषा अगर हमें देखनी हो तो एक गवाह एक ऐसा व्यक्ति है जो स्वयं या फिर जबरदस्ती से एक प्रकार की जो घटना घटी है अगर वो जानता है उस घटना को तो उसके लिए वो एक साक्षी के रूप में एक सबूत प्रस्तुत करता है। But the witness here are different from the ordinary witnesses that we can see. परंतु यहाँ पर जिन गवाहों की बात लिखी गई है वो गवाह साधारण गवाहों से अलग है। They are the witnesses who proved by their life that the life of faith is the only life to live. और यहाँ पर ये ऐसे गवाह है जिन लोगों ने अपने जीवन के द्वारा ये साबित किया कि विश्वासी जीवन ही एकमात्र जीवन जीने का तरीका है। And the most encouraging thing is that the same God who was their God is our God. और सबसे ज्यादा प्रोत्साहन देने वाली बात तो ये है कि वही परमेश्वर जो उनका भी था वो आज हमारा भी परमेश्वर है। So they are not witnessing what we are doing, but they are witnessing to us. और इसका मतलब यहाँ पर ये है कि वो इस बात की साक्षी नहीं दे रहे हैं जो हम कर रहे हैं, परंतु वो दरअसल में हमें अपनी साक्षी दे रहे हैं। The Old Testament saints who are mentioned in chapter 1 witnesses to us of the faithfulness of God who led them and upheld them through all their conflicts. और पुराने नियम के जो संत गणों का जो उल्लेख 12वें 11वें अध्याय में किया गया है वो उस विश्वासु परमेश्वर के साक्षी हमें देता है, वो गवाही हमें देता है जिस परमेश्वर ने उन्हें अगुवाई दी और हमेशा उनके हर एक मुश्किलों में से उभर के वो उन्होंने बाहर निकाला। When we see the men and women of faith, they shouted down the wall of Jericho, they conquered the kingdoms, the end of the mouth of lion, they split the sea, they raised the dead. और यहाँ पर हम जब विश्वासी भाइयों बहनों की बात करें तो उन लोगों हम प्रभु के वचनों में पुराने नियम में पाते हैं कि उन लोगों ने साथ मिलकर यरीखो की उस दीवार को नीचे गिरा दिया, अनेक राज्यों के ऊपर विजय हासिल किया, जो सिंह थे उनके मुंह बंद कर दिए, उन समुद्र के दो भाग कर दिए, मृतकों को फिर से जीवन में लाया। They were tortured, they were mocked, they were tormented, and they were also imprisoned. उन्हें परेशान किया गया था, उनकी मश्करी की गई थी, उन्हें हैरान किया गया था, उनको जेल में मतलब उनको कारावास में डाला गया था।
They are a testimony that the life of faith is the only life to win. और वो एक ऐसी गवाही है जो हमें बताते हैं कि विश्वासी जीवन ही एकमात्र जीवन है जो हमें जीना है और वो जीतता है. And these witnesses, they comfort us when we face worldly problems, struggles and temptation. और ये गवाह हमें आराम देते हैं, हमें शांतवना देते हैं जब हम इस सांसारिक मुसीबतों को, संघर्षों को और परीक्षणों का सामना करते हैं. The author then continues by saying, Let us also lay aside every weight. और फिर जो लेखक है वो ऐसा कहते हुए वो आगे लिखता है, क्या ये हम हमारे हर एक बोझ को एक बाजू पर रखते? See, one of the greatest problem any athlete face is weight. और कोई भी जो खेलकूद करने वाला जो व्यक्ति होता है, सबसे बड़ी समस्या उसके लिए होती है वो है वजन. So here author is giving us a call to discern what is handicaps. और यहाँ पर जो लेखक है वो हमें ये बुलाहट दे रहा है, ये बताने के लिए हमें कह रहा है कि हम परखे कि किन चीजों की वजह से हमें एक प्रकार की रुकावट महसूस हो रही है. The author is saying that it is weight. और लेखक कह रहा है कि वो वजन है जिसकी वजह से रुकावट का महसूस कर रहे हैं. So weights are the things that hinder our progress. और इसका मतलब ये है कि वजन ऐसी चीज है जो हमारी प्रगति में बाधा डालती है. The genuine problem is not the weight, but what the weight does. और जो सचमुच में जो समस्या है वो वजन नहीं है, परंतु वजन का जो परिणाम होता है वो है. It keeps us from running well. और परिणाम ये है कि हम वो वजन की वजह से हम अच्छे से दौड़ नहीं पाते. So when we think about weight, that is in our life. और जब हम हमारे जीवनों में वजन के बारे में जब सोचते हैं, even the reasonable things can hinder us. हमारे जीवनों में भी ऐसे काफी सारे वजन रूपी ऐसी व्याजबी बातें भी हैं जो हमें रुकावट ला सकती है हमारे मसीह जीवन में. Even our career, our possession, our hobbies, our relationship and our personal goal can be the weight. और हमारे जीवनों के अंदर शायद हम जो बनना चाहते हैं, या फिर हमारी जो संपत्ति है, या फिर हमारी जो आदतें हैं, हमारे संबंध है, हमारे व्यक्तिगत जो ध्येय है, ये सब भी हमारे जीवनों के अंदर एक प्रकार के वजन का कार्य कर सकते हैं जिससे कि हम मसीही जीवन में अटक जाए या फिर रुकावट आए. These things have the potential to consume our energy and keep us from running the race with all that we have. इन चीजों की वजह से ये हमारी क्षमता को कम कर देता है और हमारी जो शक्ति है उसे कम कर देता है और हम हमारे जीवन को, हमारे जीवन की दौड़ को अच्छे से दौड़ पाए इसके अंदर ये रुकावट लाता है. But the author here is asking us to have the courage to lay aside what handicaps us. परंतु यहाँ पर हिब्रानियों के पत्र का लेखक हमें इस प्रकार के साहस के लिए वो मांग कर रहा है कि जिससे कि हम जिन जिन चीजों की वजह से रुकावट आ रही है उन सब चीजों को हम एक बाजू पर रखते हैं. Author is saying that whatever is weighing us down, we must throw it off like a garment. और यहाँ पर जो लेखक है वो ये कह रहा है कि जिन जिन चीजों की वजह से हमें रुकावट को महसूस कर रहे हैं, जो जो वजन रूपी है, उन सब चीजों को हमें कपड़ों के समान फेंक देना चाहिए. And we can do this only we have a Christian discipline. It takes discipline to win the race. और ये हम तभी कर पाएंगे जब मसीही अनुशासन हमारे में होगा, क्योंकि एक अनुशासन की जरूरत है जब हम एक दौड़ को अगर जीतना चाहते हैं तो उसके लिए. Author then continues by saying that lay aside the sins that clings so closely. और फिर उसके बाद लेखक कह रहा है कि उन सब पापों को एक बाजू पर रख दो जो नजदीक से तुम्हें पकड़े रखते हैं या फिर जकड़े रहते हैं. Sin that clings us so closely. कोई ऐसा पाप जो आपके बहुत ही निकट है और आपसे हमेशा वो पकड़ा रहता है, वो जकड़ा रहता है. So sin is that which entangles us. तो मतलब पाप एक ऐसा चीज है, पाप की वजह से हम उसके अंदर हम गुम जाते हैं पाप के अंदर. Weight is a unnecessary thing, but sin is a unrighteous thing. एक वजन जो है वो बिन जरूरती चीज है, परंतु पाप पाप एक ऐसी चीज है जो अधर्मी है.
Now, obviously, all the sin hurts are running of Christian life. But here, author is using the definite article the. और ये बहुत ही निश्चित बात है कि हर एक पाप हमारे मसीह जीवन की दौड़ को अटकाते हैं, अगर उसको दुख पहुंचाते हैं। परंतु यहाँ पर जो लेखक है वो एक बहुत ही दृढ़ रीति से कहना चाहता है कि ये एक पाप है। डेफिनेट आर्टिकल द, दिस इंडिकेट्स अ पर्टिकुलर सिन, द सिन। और यहाँ पर एक बहुत ही दृढ़ ऐसे स्पष्ट ऐसे एक पाप की बात वहां पर की गई। If there is one particular sin that hinders the Christian life, it is the unbelief or doubting of God. और कोई अगर एक ऐसा पाप है जो हमारे मसीह जीवन में बाधा डालता है, तो वो तो शायद प्रभु के प्रति अविश्वास या फिर प्रभु के प्रति शंका है। Unbelief entangles the Christian feet so that we cannot run. और ये जो अविश्वास है, वो मसीही पांवों को इस प्रकार जकड़ लेती है कि हम दौड़ ही नहीं पाते। It wraps itself around us so that we stumble every time we try to make progress for the Lord. और ये हमें इस प्रकार हमें घेर के पकड़ लेती है, जकड़ लेती है कि हम जितनी भी बार हम हमारे मसीह जीवन में प्रभु के लिए प्रगति करने की कोशिश करें, उतनी ही बार हम ठोकर खा के गिरते हैं। Faith moves us forward, but unbelief stumbles us. विश्वास से हम आगे बढ़ सकते हैं, परंतु अविश्वास से हम केवल ठोकर खा सकते हैं। So unbelief arises when we are unwilling to believe on the promises of God. और ये अविश्वास तब खड़ा होता है जब हम परमेश्वर के वचनों के को मानने के लिए हम हमारा इच्छा नहीं दर्शाते हैं। Faith is the underlying grace for everything that is pleasing to God. और विश्वास एक ऐसी कृपा है जो परमेश्वर हमें देता है ताकि परमेश्वर की पसंद की जो भी चीजें हैं उसे हम हमारे जीवन में ले पाए। But Satan makes every effort by doubt, worry, anxiety to weaken our faith and to produce unbelief. परंतु शैतान हर एक ऐसा संघर्ष करता है, शैतान हर एक कोशिश ऐसी करता है जिससे कि हमारे मनों में शंका, चिंता, दर्द या फिर एक प्रकार का डर खड़ा हो जाए, जिससे कि हम हमारे विश्वास में कमजोर हो जाए और हमारे अंदर अविश्वास पैदा हो। So the author of Hebrews is giving us a call to discern what weights us down and to lay aside the weight and the sin. इसीलिए जो हिब्रानियों की पत्री का जो लेखक है वो हमें बुलाहट दे रहा है कि हम परखे कि किन वजनों के वजह से हम नीचे हो रहे या फिर हमें हमारी दौड़ में रुकावट हो रही है, और उन वजनों को हम एक बाजू रख दे और हमारे जो पाप है उसे हम एक बाजू रख दे। एंड देन द ऑथर इज टेलिंग अस दैट लेट अस रन द रेस विद परसीवरेंस। और फिर लेखक कह रहा है कि अब हम आओ हम इस दौड़ को दृढ़ता से दौड़े। Let us run the race with perseverance, the race that is set before us. जो दौड़ हमारे सामने रखी गई है, आओ हम उस दौड़ को दृढ़ता से दौड़े। Our Christian race is a long distance race. हमारी ये जो मसीही दौड़ है, ये तो बहुत ही लंबे अंतर वाली दौड़ है। It is a marathon and it is not a 100 meter race. ये तो एक मैराथन रेस है, कोई 100 मीटर की रेस नहीं है। We can expect to get weary in our running, but not off the race. शायद ऐसा हो कि हम रास्ते में थक तो जा सकते हैं, परंतु हम इस दौड़ से थकना नहीं है। We can expect to get tired in the way, but not tired of the race. हम ऐसे मान ले कि शायद हम उस दौड़ को दौड़ते समय हम थक सकते हैं, परंतु हमें कुछ कभी उस दौड़ से थकना नहीं है। We may get weary in the fight of faith, but not weary of the fight of faith. हम उस विश्वास की लड़ाई में शायद बहुत ही थक जाए और हैरान हो जाए, परंतु हमें उस विश्वास की लड़ाई के लिए कभी भी हमें थकना या फिर हैरान नहीं। The weariness may come from the difficulties of the course. और इस पूरे जीवन यात्रा के अंदर
इस समय के अंदर शायद इस प्रकार का थकान या फिर इस प्रकार की हैरानगति आ सकती है हमारे जीवनों में। The path is not always through green pastures or beside still waters. और शांत पानियों के पास या फिर हरी हरी भीड़ों के पास से हमेशा हमारा रास्ता नहीं गुजरेगा। Weariness may come from the lack of apparent progress. और शायद ये जो थकान है, ये शायद जिस प्रकार की प्रगति होनी चाहिए वो ना हो, उससे भी आ सकती है। There may seem to be little or no advancement in our Christian race. शायद ऐसा लगने लगे कि थोड़ा सा या फिर बिल्कुल भी कोई भी प्रकार की प्रगति नहीं हो रही हमारी इस मसीह दौड़ के अंदर। This weariness may come from a false or overestimated value of feeling in Christian life. और ये जो थकान है, वो शायद एक गलत या फिर जिस बात को बहुत ही उच्च रीति से दिखाया गया हो, परंतु वो सचमुच में वैसा ना हो, ऐसी भावना से आ सकती है हमारे मसीह जीवनों के अंदर। However, this race is not to run by our feeling, but to run by our faith. परंतु जो समझने की बात है वो ये है कि इस दौड़ को हमें हमारी भावनाओं से नहीं दौड़ना है, परंतु इस दौड़ को हमें विश्वास से दौड़ना है। So if this race can make us tired and weary, how can we run? तो फिर यदि अगर ये जो दौड़ है हमें थका सकती है या फिर हमें पूर्ण शोषित कर सकती है, तो हम फिर दौड़े कैसे? The author says us that Christ, the winner, he is the pioneer and perfecter of our faith. और जो लेखक है वो कहता है मसीह जो विजेता है, जो हमारे विश्वास को शुरू करने वाला और हमारे विश्वास को सिद्ध करने वाला है। Verse 2, the author says, look to Jesus, the pioneer and perfecter of our faith. और दूसरे पद में लेखक कहता है कि मसीह की ओर देखे जो हमारे विश्वास को शुरू करने वाला और सिद्ध करने वाला है। In running or in any sports, where you look is extremely important. दौड़ने में या फिर कोई भी खेल कूद में कहां आप देखते हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। If you are looking at your feet or the runner coming behind you or the crowd, you will slow down. यदि आप अपने पैरों की तरफ देखते हैं या फिर आपके पीछे जो दौड़ के आ रहे हैं या फिर आपके आजू बाजू में जो भीड़ है, तो बहुत ही स्पष्ट बात है कि आप धीमे हो जाएंगे। The Christian life is also very much like this. और हमारा मसीही जीवन भी काफी काफी तौर पे इसी प्रकार से है। So the direction of our view must not be on the crowd, but on Jesus Christ himself. इसीलिए हमारी दृष्टि जो है उसकी दिशा भीड़ की तरफ नहीं, परंतु मसीह यीशु की तरफ होनी चाहिए। Our Christian life begins with the view, with the sight that looks to Jesus, and it will finish in the same way. हमारे मसीह जीवन की शुरुआत भी हमारी दृष्टि जो यीशु मसीह की ओर है उससे होती है, और उसका अंत भी उसी तरह से होता है। Keep your focus on Jesus and fix your eyes on Jesus. अपना ध्यान और अपनी नजरें दोनों यीशु मसीह की तरफ ही आप टिकाए रखें। Jesus is the one whose faith far surpassed the sample of faith mentioned in chapter 11 of Hebrews. यीशु मसीह ही वो है जिनका विश्वास 11वें अध्याय के हिब्रानियों के 11वें अध्याय के अंदर जो विश्वास के उदाहरण हमारे सामने रखे हैं उससे भी परे जाता है। He alone is the perfect and supreme example of faith. वो ही एकमात्र, वो ही सिद्ध और श्रेष्ठ ऐसा उदाहरण है विश्वास के लिए। Not only is Jesus the pattern for the faith life, but he is our example and he will enable us to live a life of faith. यीशु मसीह ना ही केवल एक विश्वासी जीवन की रीति है, परंतु वो एक उदाहरण है और वो हमें सक्षम बनाएंगे कि हम इस प्रकार के विश्वासी जीवन को जी पाए। So the author of the letter to Hebrews says, he encourages us to run the race with perseverance. और इसीलिए ये इब्रानियों के पत्र का जो लेखक है वो प्रोत्साहन हमें दे रहा है कि हम इस पूरी दौड़ को दृढ़ता के साथ दौड़े। And in verse 2 and 3, the author is encouraging us to run the race with perseverance by looking to Jesus, who is the pioneer and perfecter of our faith.
और दूसरे और तीसरे पद के अंदर लेखक जो है वो हमें प्रोत्साहन दे रहा है कि हम इस दृढ़ता की दौड़ को यीशु मसीह की तरफ देखकर चले दौड़े, जो हमारे विश्वास के शुरू करने वाला और सिद्ध करने वाला है। Christ who endured the cross disregarded its shame and who has taken his seat at the right hand of the throne of God. और मसीह जिसने क्रूस का दुख सहन किया और उसके साथ साथ शर्म के सामने भी उन्होंने न देखा और अभी फिलहाल वे परमेश्वर पिता के सिंहासन के दाहिने ओर पर विराजमान है। This is a living hope that sustains us in our journey. और ये एक ऐसी जीवित आशा है जो हमें हमारी यात्रा में हमें चलाए रखती है। One of a singer and American evangelist, his name is Wilbur Chapman. और एक अमेरिकी गायक और सुवार्तिक जिनका नाम विल्बर चैपमैन है। He once said that my life is governed by this rule. Anything that dims my vision of Christ or takes away my taste for Bible study or cramps my prayer life or makes Christian work difficult is wrong for me and I must as a Christian turn away from it. उन्होंने इस प्रकार कहा कि मेरा जीवन इस नियम से चलता है कि यदि कोई भी चीज है जो मेरे मसीह पर के दृष्टि को या फिर दर्शन को धीमा कर देती है या फिर बाइबल पढ़ने के लिए और अध्ययन करने के लिए जो मेरी रुचि है उसे कम कर देती है या फिर मेरे प्रार्थनामय जीवन को वो घटा देती है और मेरे मसीही कार्य को मुश्किल बनाती है, तो मेरे लिए बहुत ही मुश्किल है और गलत है और मुझे एक मसीह होने के नाते उससे दूर चले जाने की जरूरत है। Are you tempted to give up the Christian race? क्या आप परीक्षण में हैं ऐसे कि आप मसीही इस दौड़ को आप छोड़ दें? Are you tempted to give up when you're facing distressing situation? क्या आप हताश और निराश होकर सब कुछ छोड़ देना चाहते हैं जब आप इसी मुश्किल परिस्थितियों में से गुजरते हैं? Let me encourage you by saying this, that lay aside the weight and the sin and look to Jesus, who is the author and perfecter of this Christian life. और मुझे आपको प्रोत्साहन देने दीजिए, जिस प्रकार लिखा है कि आप जो भी वजन है या फिर जो भी पाप है जो आपके ऊपर आपको पकड़े रखा है उसे आप एक बाजू रख दीजिए और मसीह की तरफ देखिए जो हमारे विश्वास को शुरू करने वाला उसको सिद्ध करने वाला। Let's look to the Lord in prayer. Father, we thank you for this wonderful time that you have given, and Lord, we thank you for speaking to us. Father, we are facing number of problems. We are going under various distressing situations, Lord. But Lord, through your scripture, you have encouraged us that even when we run our Christian life, when we face troubles, when we face weariness and tiredness, Lord, you have given us a living hope to look unto you, who is the author and perfecter of our Christian faith. And Lord, whatever situation that we are facing, Lord, help us to persevere it, and Lord, help us to endure it, so that we can have the joy of salvation in our heart. Father, we submit everyone who is listening to this sermon. Lord, you speak to their heart. Anyone who is troubled with any problems, anyone who is going under a difficult situation, Lord, you give them peace, and Lord, give them a peaceful situation in their life. We ask this in the wonderful name of the Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Let's receive the benediction. Now may the grace of the Lord Jesus Christ, love of God the Father, and the sweet communion of the Holy Spirit rest and abide with us now and forevermore.